हाँ, पहले बताओ गाय कैसे बोलती है? गाय गाय कैसे बोलती है? और बिल्ली कैसे बोलती है? कैसे बोलती है? माऊ। और डॉगी कैसे बोलता है? बा। और बकरी कैसे बोलती है? कैसे बोलती है? और घोड़ा कैसे बोलता है? और डक कैसे बोलती है? डक। और शेर कैसे बोलता है?